32 दिनों में 11 मासूमों की मौत। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव पुण्य सलिला श्रीवास्तव ने रविवार को कफ सिरप से मौत के मामलों को लेकर राज्यों में हाई लेवल मीटिंग की। उस दौरान उन्होंने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से कहा कि दवा बनाने के नियम का पालन करवाएं। बैठक में तय हुआ कि 19 दवा कंपनियों की स्पेशल जांच होगी, निगरानी बढ़ाई जाएगी और राज्यों के बीच मदद और जानकारी का आदान प्रदान मजबूत होगा। डॉक्टर राजीव बहल ने कहा कि बच्चों को बिना जरूरत खांसी का सिरप नहीं देना चाहिए क्योंकि इनके फायदे कम और खतरे ज्यादा होते हैं। इधर सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन कोल्ड्रिप कफ सिरप बनाने वाली कंपनी के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की तैयारी में है। इस सिरप से मध्य प्रदेश में 16 बच्चों की मौत हो चुकी है। इन सभी की उम्र 1 से 5 साल के बीच थी। हालांकि प्रशासन ने अब तक सिर्फ 11 मौतों की पुष्टि की है। कोल्ड्रिप दवा की मैन्युफैक्चरिंग तमिलनाडु के कांचीपुरम में हो रही थी। अब इसे देश के 3 राज्यों मध्य प्रदेश, केरल और तमिलनाडु में बैन कर दिया गया है। देश भर में दवाइयों को कंट्रोल करने वाली संस्था CDSCO दवा कंपनी के खिलाफ सख्त कदम उठाने के लिए तमिलनाडु फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन को लिखेगा। तमिलनाडु के ड्रग डिपार्टमेंट के अधिकारियों की जांच में खुलासा हुआ है। कोल्ड्रिप कफ सिरप में 48.6% डाइथाइलाइन ग्लाइकॉल की मिलावट है। यह एक जहरीला केमिकल है। MP के छिंदवाड़ा में कफ सिरप पीने से 11 बच्चों की मौत हुई। पहला संदिग्ध मामला 24 अगस्त को सामने आया था। पहली मौत 7 सितंबर को हुई थी। इसके बाद 15 दिन में किडनी फेल होने से एक एक करके 6 बच्चों की मौत हो गई। MP स्टेट फूड एंड ड्रग कंट्रोलर दिनेश कुमार मौर्य ने शनिवार को बताया, कोल्ड्रिप सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकॉल तय मात्रा से ज्यादा था। इसी कारण यह सिरप विषैला पाया गया। CM मोहन यादव ने कोल्ड्रिप कफ सिरप पीने से मरने वाले बच्चों के परिवार को 4-4 लाख रुपए की मदद देने की घोषणा की है। MP के अलावा राजस्थान में एक अन्य कफ सिरप पीने से भरतपुर और सीकर में एक मौतें सामने आई है। शुरुआती जांच में डेक्स्ट्रोमेथर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड सिरप IP का नाम सामने आया है। यह दवाई एक निजी फार्मा कंपनी कैंसस फार्मा तैयार करती है। यहाँ भी बच्चों की मौत की वजह किडनी फेल होना बताया है। शनिवार को चूरू में एक बच्चे की मौत का कारण भी कफ सिरप पीना बताया जा रहा है। इसके बाद शनिवार को सरकार एक्शन में आई। राजस्थान सरकार ने कैंसस फार्मा की सभी 19 प्रकार की दवाइयों पर रोक लगा दी है। राज्य के ड्रग कंट्रोलर राजाराम शर्मा को निलंबित कर दिया गया। इससे पहले शर्मा ने कंपनी को जांच से क्लीन चिट दी थी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने 3 अक्टूबर को हेल्थ एडवाइजरी जारी करके कहा था कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप, खांसी और सर्दी की दवाएं न दी जाए। स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली DGHS ने एडवाइजरी में कहा कि आमतौर पर 5 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप नहीं देना चाहिए। इससे पहले बच्चों को यदि कफ सिरप दिया जाए तो उनका इस्तेमाल सावधानी पूर्वक किया जाना चाहिए। यानी जिस बच्चे को दवा दी जा रही है उसे कड़ी निगरानी में रखा जाए, उसे उचित खुराक दी जाए, कम से कम समय ये दवा दी जाए। कई दवाओं के साथ कफ सिरप नहीं दिया जाए। DGHS की डॉक्टर सुनीता शर्मा ने यह एडवाइजरी जारी की है।